सो फाइनाली सांग मैंने आम देखा तो चली दीटा आमर आउ मु पूरा आम पहुँची गले कहते गले पहुँची ना माने माछकंदाना गाँ को जो यही जो गाँटा अच्छी आम से पहुँची गले आईटा गाँटा आम जाऊे भीतर को ओके। तो चलो देखा आ देखा पूरा पानी रो आवाज गोटे सड़ सड़ हो आवाज शुणा जाए देखा सब बाइक फाइक रखी बोधे माने मैं भी जाई थाई पार है। तो देखा कौन हो आम दुईटा आगे चलते आम पछे हल हल चल ओ बैगटा उल्टिया थी मुझे जाननी से भितर अच्छे यहाँ साइड अच्छे साइड अच्छे। तो चलो आउ एबे वर्तमान हो गला बोधे 2टा 2:30 खंडे हो गला 3टा हो किसी ग्यारंटी नहीं। तो देखा चलो पहुँची जाए। ओ भाई है देखो ओ माय गॉड एटा देखो चप्पल खोलदेला आउ जने ये धरी चप्पल गुड़ा देखा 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 यही तो ये पारेवा आ रास्ता भी एक्चुअली आम जाने जे कौ पटे रास्ता देखा आसी मैंने पाई ओके आ लोक भी किसी आसी ना आ ये तो आसीगला देख आउ डेट न कर आम भी खोलदे चप्पल तापर धरी चलवा। ये देखो से तार चलचे धीरे धीरे चलच आउ हाँ तो बर्तमान देखो दी भणजा पारे तो लगी पड़न आर साइड को। तो आमे भी कन्फ्यूज रे अच्छु आ नदीटा तो यपटू माने यपटू तो नदीटा बोही आसने तो यपटे पार होचन। तो एक्चुअली माछकंदाना मु आज पर्यंत वीडियो भी देखनी खाली माछकंदाना शुणी जे वाटरफॉलटा कौटी कहीं केमी मु तो निजे जाने यहाँ तार कौटी ये अच्छे बोली। तो देखा चलो आग को जीवा तापर कौन हो सेपटे गोटे रास्ता से साइड गोटे एक्चुअली रास्ताटा थिला। तो देखा सो ये देखो 2 जन सारा पारे गले आउ सी साड़े आड़े एवं मु बाकी अच्छे खाली मु पारे जाए टे आपण मानक देखा ओके चलो देखी पार पूरा। A few moments later. तो देखो बहुत बाट चली चली पलि आसले यहाँ गोटे फाँका जगटा पाई गले तो रास्ता तो ऊपर को जाइए देखा केते बाट जाऊे। से बोर्ड का पिन किस गुड़ा देख आउे थोड़े जंगल भितर को पशा रास्ता तो पूरा खुला देखा चप्पल पेन कहले चप्पल पेनते नहीं आम भी कन्फ्यूज अच्छु जो माछकंदा रास्ता याडे ना छाड़। तो देखा रास्ता जो पटे सेपटे जावा देखो से पूरा चलीगला
सीनरी पूरा अलग प्रकार ना तो गाइस शुणी पारुछ तो सड़ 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 आवाज हो एक्चुअली यही साइड एक्चुअली आवाजटा आसुची तो देखिबा आगु जाए तो यही साउंड पूरा शुणा गला पाखक आसला बेलू टे तो चलो देखिबा बहुत एक्साइटमेंट अच्छी कौन पे ना एटा लाइफ रो फास्ट टाइम आम ये आसचे माछकंदना सेटा पुणी कन्फ्यूजन रे ये देखो हाथी मल त्याग कर गुड़े पूरा चारि साइड रे जंगल ही जंगल पूरा जंगल मैंने कहते गला जंगल मझे आमे तीन जन आहरी गोटे बाइक थिला एक्चुअली तो से लोक भी आसी थे बोधे मे भी तो से वाटरफॉल को पहुँचला जाकर जना पड़ जे आसी ना नहीं मैंने जगह गुड़ा पूरा मस्त है ये गुड़ा जहाँ भी देखिए पूरा मस्त देखो ओ भाई साहब भयानक जगह एक्चुअली जमती सौंदर्य पाक जाऊे से भयानक देखा जाऊँ मैं भी आउ थे आसीपे वाटरफॉल ओके से पूरा भल से एक्सपोज करदेवी अब आज तो आम अनुमान आसिक जाऊे ना ओ भाई पूरा जगह देखो पछ जगह कमी तो गाइस देखो पूरा व्यू तो वर्तमान देख पार्थो आम आसी पहुँची जाइए पूरा आउ बिल्कुल सही जगह तुम मैंने रोसे फुसे कर पारबनी ना 500 टका फाइन देव है भाई सावधान जीवा ना पड़ा ये देखो वाटरफॉल तो देखो पूरा यहाँ हूँ पॉन्डटा माने ये गभीरता कौन कहते से ओ भाई क्या ही वाटरफॉल पूरा मस्त व्यू वाइल्ड लाइफ